कि जिन चैनल के सामीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इस्माइल अशरफी हाजिर खिदमत है। आइए चलते हैं कि आज हमारे लिए क्या सवाल है। आज सवाल है कि जो छींक आती है तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो बोला जाता है, इसकी क्या वजह है। अल जवाब, जानना चाहिए कि छींक जब आती है, आपने महसूस किया होगा कि उस वक्त पूरी बॉडी का वर्किंग जो है वो स्टॉप हो जाता है। क्या होता है, बिल्कुल रुक जाता है। उसी के साथ सांस भी रुक जाती है। यहाँ तक कि हमारे हार्ट जो होती है, हार्ट वो भी अपना काम करना बंद हो जाता है। यानी छींक के वक्त में पूरी बॉडी बिल्कुल स्टॉप होती है। जैसे ही छींक निकल गई फिर बॉडी का वर्किंग शुरू होता है। तो अगर छींक ना करके ऐसे ही रह जाए तो हो सकता है अटैक का खतरा हो जाए। इसलिए जब ये टल जाता है कि ये खतरा मौत का टल गया, तो इस वक्त फरमाया गया कि आप अल्हम्दुलिल्लाह कहें कि अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसी एक बड़ी मुसीबत से, एक बड़ी आफत से बच गए। लिहाजा जब भी छींक आए तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह जरूर कहा।